पैडल फॉरवर्ड टीम, मूव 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 फास्ट, आगे मार, जोश मार, ऊपर कहाँ जा रहा है? keep rowing boys, come on, पैडल स्टॉप, ओके फीट लॉक करो प्रॉपर सब लोग, नहीं पैडल नहीं फीट, हाँ लेट्स गो फॉरवर्ड अगेन, ध्यान रखियो मैं जो बोलूंगा ना फीट, स्टॉप, फॉरवर्ड आगे keep rowing, stop. ओके आगे आ रहा है क्लब हाउस रैपिड, ये भी क्लास 2 का रैपिड है, मतलब इससे थोड़ा छोटा, उधर से कोने में पैडल फॉरवर्ड, एंड स्टॉप। ओके तो पानी में कौन कौन उतरेगा रैपिड में? चलो पैडल लॉक करो, होल्ड द रोप एंड जंप, गो हरी अप, हाँ कमान डू इट, गो, हाँ रोप पकड़ के जाओ आगे, वहीं छोड़ दो, वीडियो चालू है, don't worry, वीडियो चालू है, उनको हाथ दो उनको, वीडियो चालू है, चालू है। ओके अभी आप लोगों को वापिस आना पड़ेगा, आगे साइड में पत्थर आ रहे हैं, नवीन उठा बुला सब, आराम से एक को खींच इस तरफ से और एक को उस तरफ से, जल्दी खींचो, रोप पकड़ो, 1 2 3 अप, 1 2 3 up, easy, wait, come here, easy man, rope press करो, 1 2 3 up, 1 2 3 up, नवीन जल्दी खींचो उनको, come on, उठाओ, वेरी गुड, थोड़ा ताकत लगा, नवीन खड़े होके